स्वागत है आपका मेरे लर्न अबाउट मेडिसिन 2 में। एंड आज मैं आपके लिए लेके आऊँ एनिकोल्ड DS, जो कि पैरासीटामोल एंड फेनिलफ्रेन एंड PCH काफ़ी कुछ इसके अंदर डाला हुआ है, जो कि एक सस्पेंशन है। तो वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आप नए हो मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आपके सामने आती रहे और मेडिसिन की संपूर्ण जानकारी आपको मिलती रहे। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहले कंपोजिशन पर नज़र मार लेते हैं। हमने पैरासीटामोल IP इसके अंदर 250 mg डाला हुआ है एंड फेनिफ्लाइरिन डाला हुआ है 5 mg। और प्राइस की बात करें तो लगभग 89 रुपये की आपको मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी, एनिकोल्ड DS के नाम से। एंड ये मेडिसिन आप किसी बच्चे को फीवर वगैरह हो या ज़ुकाम वगैरह हो या नाक से पानी वगैरह आ रहा हो, तो उस कंडीशन में आप ये दे सकते हैं। काफ़ी फ़ायदेमंद है ये। डॉक्टर की राय लेके दें। एंड डोज़ की बात करें तो दिन में आप 2 से 3 बार दे सकते हैं। वैसे डॉक्टर द्वारा दिन में 3 बार दी जाती है ये। बुखार को भी उतारती है, फीवर वगैरह ठीक करने में मदद करती है, और जुकाम और नाक से पानी वगैरह आता है उनको भी ठीक करती है। तो आप ये घर पे रख सकते हैं। एंड आज के लिए इतना ही। सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। थैंक यू दोस्तों।